सुनने में आ रहा है कि संघ की क्लासें स्कूलों में भी होने वाली है। मैं पूछना चाहता हूँ क्या विचारधारा है? फूट डालो, शासन करो। देश में कर्जा कितना है? देश जा कहाँ रहा है? शिक्षा इतनी महंगी क्यों हो रही है? क्यों? इसलिए मैं आपको बता दूं कि कोई भी योगदान नहीं है आज़ादी में। ये अंग्रेज़ों के साथ मिलके देश को खोखला कर रहे थे ये लोग, संघ के लोग। ये लोग अंग्रेज़ों के साथ मिलके जो हमारा कांग्रेस का जो अंग्रेज़ों से भगाने का जो काम था उसमें बाधा थे ये लोग, समझ रहे हो?